हो गया होगा। हो गया। हाँ हो गया। बंद कर दो। रोटी क्यों बना दी? रोटी कैसे क्यों बना दी इसको? ऐसी बनती है रोटी, पराठा है। एक ऐसी बनता है, एक ऐसी बनती है पापा को। हेलो। हाँ। पीछो। रुक जाओ पहले रोल करने दो, वीडियो बना रहा हूँ। अरे यार तुम टाइम का वीडियो बनाते हो, इसको दिखा वो वीडियो बना दो ऑडियंस को। और हर बार में टेस्ट भी आपको बढ़ के मिला होगा, है नहीं? क्योंकि हम इम्प्रूवमेंट करते हैं ना, उसमें और चीज़ें डालते हैं बढ़िया बढ़िया। राम टेलीकॉम ठीक है, बंद करो। करा दिया मतलब? वो जैसे म्यूनिस फैला रहे थे वो उसी सब्जी को। अब सब चटनी, जितनी भी चटनी है सब लम्बा करके दे दो उसके ऊपर। ऐसे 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 कर दो। ऐसे ऐसे। हाँ बस। ज़्यादा नहीं, हिसाब से डालना है जितने घाटा ना हो। ये सब महंगा आइटम होता है, तंदूरी सॉस और महंगा होता है, तो इसको कम डालना है हिसाब से। और टूथपिक लाओ। टूथपिक है ही तो है। और काटा मारो, रखो।